इस मौसम के लिए हम मुल्तान वाले स्पेशली बहुत तरसते हैं सीरियसली। तो बाइक रिक्शा वालों का भी ये हाल है, देखें बेचारे शीदाबाद का फ्लाईओवर चढ़ रहे हैं हम। और अब क्यों, क्या हाल चाल है? ठीक है, खैरियत से हैं? पूरे पाकिस्तान में बारिशें हो रही हैं और अल्लाह ताला ने आखिरकार मुल्तान में भी अपनी रहमत बरसा दी। तो आज इस मौसम को एंजॉय करने मैं और मेरा छोटा भाई जा रहे हैं बाहर नाश्ता करने, देसी नाश्ता। और आपको मुल्तान का देसी नाश्ता पॉइंट भी बताते हैं। सो गाइस लेट्स सी ओवर देयर एंड गो एंड एंजॉय। रेनी वेदर पे हम जा रहे हैं बाहर, बारिश भी आ रही है हल्की हल्की, बहुत मज़े का मौसम है। हाँ सर, एंजॉय कर रहे हो। सो गाइस गोइंग नाश्ता पॉइंट, आपको दिखाते हैं आज मुल्तान का देसी नाश्ता। और ये जल तरंग देखे, हर तरफ जल तरंग। इस मौसम के लिए हम मुल्तान वाले स्पेशली बहुत तरसते हैं सीरियसली। अल्लाह ताला का एक खास करम हुआ है आज मुल्तान वालों पे भी कि अल्हम्दुलिल्लाह कि इतना अच्छा मौसम बना है। और इस मौसम में हम घर बैठ जाएँ, मज़ा ये वहाँ हो जाए और इंजॉय करें। पूरे जिक्र टाउन के रोड में हमें कोई ऐसी जगह नज़र नहीं आई जहाँ जल तरंग ना हो। जल तरंग। अभी तो हम 6 नंबर चौक पहुँचने वाले हैं, वहाँ जाके नज़ारा देखते हैं कि क्या है आज के मुल्तान के मौसम की वजह से। ये मुल्तान देखें क्या नज़ारे हैं, कोई रिक्शे पे तो कोई मोटरसाइकिल पे तो कोई अपनी अपनी गाड़ी पे। 6 नंबर चौक हम पहुँच चुके हैं चुंगी पे। ओ ख्याल रखो भाई, ख्याल रखो। अच्छा देखें जनाब, इधर में वार्डन वाले अपनी ड्यूटी सर अंजाम देते हैं माशाल्लाह। बारिश जो तेज़ हो रही थी वो भी थोड़ा सब कुछ किया, हल्की सी आ रही थी, बूंदाबांदी है। बहुत ही सुहाना मौसम है मुल्तान का। और हम 9 नंबर की पहुँच चुके हैं। सुभान अल्लाह की तस्बीह पढ़ के अल्लाह का शुक्र अदा कर रहा होगा। अल्लाह तेरा शुक्र है तूने मुल्तान में बारिश करवाई, अल्लाह तेरा शुक्र है। देखिए मुल्तान में सब्ज़ा ही सब्ज़ा, और इन दरख्तों की हिफाजत की जाए तो हमारे मुल्क में गर्मी की शिद्दत पे भी कंट्रोल पाया जा सकता है और मौसमी तब्दीली पे भी कंट्रोल पाया जा सकता है। तो गाइस लेट्स टेक स्ट्रॉन्ग मेजर्स ऑन इट। देखें जनाब क्या ही बात है, तालाब का समंदर पेश कर रहा है ये रोड, ये नियर ईदगाह मुल्तान के पास। देखें ये ईदगाह है और ये मुल्तान में पूरा रोड तालाब का समंदर पेश कर रहा है। ड्रेनेज सिस्टम थोड़ा सा इम्प्रूव होना चाहिए, प्रॉपर सफाई होनी चाहिए। लोगों का हाल देखें बारिश की वजह से, क्योंकि मुल्तान में एक्सपेक्टेशंस नहीं होती तो लोग पैदल खींच के फिर रहे हैं। बारिश ने बाकी मज़ा करा दिया। शीदाबाद का फ्लाईओवर चढ़ रहे हैं हम और अब हम अपने नाश्ता पॉइंट तक पहुंचने वाले हैं, देसी नाश्ता पॉइंट। ओ गाइस हैंग ऑन। रशीदाबाद का ये हाल है। मुल्तान फार्मेसी हमारे सामने है, देखिए जनाब। हम इस स्ट्रीट में हमने जाना है, मुल्तान फार्मेसी वाले स्ट्रीट में, लेकिन हमें यू टर्न लेके आना पड़ेगा। और किसी का पलक ख़राब है तो किसी की बाइक नहीं चल रही, देखे जनाब लोग, लेकिन मौसम का फिर भी एंजॉय कर रहे हैं। वाह इट्स ग्रेट जेस्चर। बाइक रिक्शा वालों का भी ये हाल है, देखें बेचारे। लेकिन मुल्तान में बारिश होना ज़रूरी है, बहुत ही ज़रूरी है। एंजॉय हो रहा है हमारा, बस हम अपने नाश्ता पॉइंट पे पहुंच गए हैं। देसी नाश्ता पॉइंट की कुछ यादगार पहुंच चुके हैं अपने देसी नाश्ता पॉइंट पे, जो रशीदाबाद से आपको गाइड किया है। तो क्या ग्रेट, दिस इज़ अ सिटिंग पॉइंट। ये सेपरेशन लगी हुई है फैमिली के लिए और ये किड्स के लिए। हाँ सर, पहले आए हो कभी यहाँ पे? अच्छा, इस तरह का नाश्ता किया है। आज पता चलेगा, आपको टेस्ट बताइएगा मुझे कि कैसा है। सी रोटी, क्या बात है, ललचा रहा है मन। मक्खन, शक्कर, सादा पराठा, ये है निहारी, हलीम निहारी, साथ चाटी दी लस्सी। क्या बात है, ये हमारा आज का देसी नाश्ता है। और भी बहुत कुछ है यहाँ पे, लेकिन हम 2 बंदे हैं, जितना खाया जाएगा उतना हमने मंगाया। बाकी हम आपको इसके रिव्यूज़ भी देते हैं। सो गाइस, हाँ भैया सुन, मज़ा आ रहा है? क्या मज़ा आ रहा है? अच्छा, नॉन स्टॉप। वो कहता है मुझे खाते हुए ना धोखा ना करो, उसको खाया जा रहा है।
ऐसे लोग भी होते हैं जिन्हें चाटी की लस्सी पसंद नहीं है यार। देसी नाश्ते के साथ लस्सी को कौन छोड़ सकता है। तो ये पानी पे गुजारा करते हैं। वाह, आप सीरियसली स्टैंड और हैरान हूँ मैं ऐसे बंदे पे, इसने लस्सी को मतलब मिस किया हुआ है। क्या हो चुकी है, खत्म हो चुकी है। हाँ सर, कैसा लगा? बहुत हैवी है, फिर भी मज़ा आ गया। पेट फुल हो गया। आप बताएं और कुछ खाना है बाकी है? क्या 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 फिक्र? बहुत लजीज मिस्सी रोटी। जिसने भी देसी नाश्ता टेस्ट करना हो तो सीरियसली जस्ट कम इन रशीदाबाद और यहाँ पे आके एंजॉय करें। हर किस्म की चीज़ें यहाँ पे। अचार भी होता है, हमें अचार पसंद नहीं तो हमने अचार नहीं लिया। और जब साग का मौसम आता है तो साग भी होता है, तो हम इंजॉय करते हैं आके यहाँ पे नाश्ता। यूजली कभी कभार जब हमारा मूड नहीं होता घर खाने का या फिर मौसम भाई का अच्छा होता है। आज के मौसम का हक अदा हुआ है? बिल्कुल हुआ है। जो जल थल थी भाई, जो सब कुछ हमने देखा है। अब वापस जाते हुए भी हमने वो बर्दाश्त करना है। अभी हम उसी होटल में ही खड़े हैं जहाँ पे हमने नाश्ता किया। बहुत टेस्टी नाश्ता, अफोर्डेबल, मतलब हर तरह से ये मज़ा आ गया हमें। हाँ भाई, आप बताओ सर रिव्यू। बहुत मज़ा आया है। मैं कहना चाहूँगा सब आए नाश्ता करें इस मौसम में रशीदाबाद आके, और बहुत मज़ा आया, लेकिन अपने अपने पैसों पे। ठीक है।